हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल द जॉब एकेडमी में। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं होंडा मोटरसाइकिल एंड स्कूटर इंडिया प्राइवेट लिमिटेड कंपनी के कैंपस प्लेसमेंट के बारे में। इसमें जो आपका सैलरी रहेगा 13,250 रुपीज़ पर महीने आपको कंपनी सैलरी प्रोवाइड कराएगी। और जो कैंडिडेट ITI NCVT या GCVT किसी से भी किए हैं तो दोनों कैंडिडेट इस कैंपस प्लेसमेंट में जा सकते हैं। और ये जो कैंपस प्लेसमेंट का आयोजन किया जा रहा है सभी राज्यों के लिए किया जा रहा है, तो आपके लिए बहुत ही अच्छा मौका है। अगर आप इससे कंपनी में जॉब करना चाहते हैं, इंटरेस्टेड है, तो आप इस कैंपस प्लेसमेंट में ज़रूर जाएं। तो इसी के बारे में फुल जानकारी देने वाला हूं, तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। और हमारे चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि मैं सभी प्रकार की कैंपस की वीडियो की जानकारी आपको सबसे पहले प्रोवाइड कराता हूँ और आगे भी कराते रहूँगा। और फ्रेंड्स, वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि आपके लाइक से हमें बहुत ही मोटिवेशन मिलता है। और हमारे फेसबुक ग्रुप में ज्वाइन होना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ से हमारे फेसबुक ग्रुप में ज्वाइन हो सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सिंपली फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं वेबसाइट पे और फिर से एक बार आपको कंपनी का नाम बता दे रहे हैं। कंपनी का नाम है होंडा मोटरसाइकिल एंड स्कूटर इंडिया प्राइवेट लिमिटेड, ये कंपनी का नाम है। और कंपनी का जो एड्रेस है यहाँ पे बीठलपुर टा मंडल अहमदाबाद में ये कंपनी का पूरा एड्रेस है। तो अहमदाबाद में ही आपका जॉब लोकेशन रहेगा। और इसका जो डेट रखा गया है कैंपस प्लेसमेंट का, यहाँ पे 14 दिसंबर को आपको कैंपस प्लेसमेंट के लिए जाना पड़ेगा। सुबह 10 बजे आपको कैंपस प्लेसमेंट में उपस्थित होना है। और जो यहाँ पे एड्रेस रखा गया है, इंटरव्यू जो आपका जिस एड्रेस पे होगा, यहाँ पे रखा आपका जो एड्रेस है यहाँ पे पूरा दिया गया है। कॉन्फ्रेंस रूम ITI सुरेंद्र नगर इन फ्रंट ऑफ द बस स्टैंड नेक्स्ट टू गांधी हॉस्पिटल सुरेंद्र नगर गुजरात में आपको कैंपस प्लेसमेंट के लिए जाना पड़ेगा। तो आपको यही एड्रेस रहेगा, आपको इसी एड्रेस पे आपको कैंपस प्लेसमेंट के लिए जाना पड़ेगा। और क्वालिफिकेशन आपका रहेगा ITI पास आउट होना चाहिए, GCVT या NCVT किसी से भी। बात कर लेते हैं यहाँ पे ITI ट्रेड्स के बारे में। तो ट्रेड्स इसमें रखा गया है फिटर, टर्नर, मैकेनिस्ट, वेल्डर, मोटर मैकेनिक, व्हीकल विथ जो कैंडिडेट मोटर मैकेनिक्स है उनको ड्राइविंग लाइसेंस पास में चाहिए। और जो कैंडिडेट डीजल मैकेनिक है उनको भी ड्राइविंग लाइसेंस की ज़रूरत है। तो डीजल मैकेनिक और मोटर मैकेनिक वाले को ड्राइविंग लाइसेंस है तभी आप इस कैंपस प्लेसमेंट जा सकते हैं। बाकी ट्रेड वाले को यहाँ पे ड्राइविंग लाइसेंस की कोई ज़रूरत नहीं है। बात कर लेते हैं यहाँ पे एज लिमिट के बारे में। तो एज लिमिट आपका रहेगा 18 से 24 ईयर्स के बीच में आपका एज लिमिट होना चाहिए। और जैसे कि मैं आपको सैलरी बताया, यहाँ पे 13,250 रुपीज़ पर महीने आपको कंपनी सैलरी प्रोवाइड कराएगी। और यहाँ पे एक क्राइटेरिया रखा गया है, आपका मिनिमम आपका वेट 50 kg होना चाहिए। 50 kg या उससे ज़्यादा होगा तब भी चलेगा। और आपका 10th में मिनिमम 50% मार्क्स होना चाहिए, तब भी आप इस कैंपस प्लेसमेंट के लिए आप एलिजिबल होंगे। बात कर लेते हैं यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स के बारे में। तो 2 सेट ओरिजिनल डॉक्यूमेंट कॉपीज़ फॉर ऑल सेल्फ सिलेक्टेड कॉपीज़, यहाँ पे 2 कॉपी आपको ले जाना है। यहाँ पे 10वीं का और लिविंग सर्टिफिकेट, ITI का मार्कशीट और पासपोर्ट साइज फ़ोटो और पैन कार्ड, आधार कार्ड और बायोडाटा, इतने सारे आपको डॉक्यूमेंट्स ले जाना है। और कंपनी के फैसिलिटी के अनुसार आपको कैंटीन फैसिलिटी और यूनिफॉर्म 2 आपको और सेफ्टी शूज़ आपको कंपनी के फैसिलिटी के द्वारा प्रोवाइड कराया जाएगा। और यहाँ पे द कंपनी एकोमोडेशन विल बी अरेंज्ड मैनुअली इन द एरिया क्लोज द कंपनी आपको यहाँ पे रूम प्रोवाइड कराएगी, जिसका आपको चार्जेस देना पड़ेगा। बहुत ही कम चार्जेस पे आपको कंपनी रूम प्रोवाइड कराएगी। और यहाँ पे किसी भी प्रकार की जानकारी लेना है तो इनको व्हाट्सअप पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं। तो मैं व्हाट्सअप नंबर आपको प्रोवाइड करा दूंगा, आप वहां से उस व्हाट्सअप नंबर पे आप इनको चैट करके आप इनसे बातें कर सकते हैं, जो भी आपको जानकारी लेना है। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूं कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा। और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ में बगल में बेल आइकन को प्रेस कर ले, ताकि हमारी सभी लेटेस्ट वीडियो की जानकारी आपको सबसे पहले मिल सके। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।